आइए क्लास ट्वेल्व का हिंदी का गजानन माधव बुक मुक्ति बोध का सहस्त्र स्वीकारा है हम चैप्टर का बात करेंगे तो उसमें आपको बताया है क्या बताया है कि आपको चैप्टर में दिया है कि जिंदगी में जो कुछ है जो भी है सहस्त्र स्वीकारा है मतलब जिंदगी में जो कुछ भी है जो भी मिलेगा जो भी है हमारे पास उसको सहस्र स्वीकार है मतलब कभी ने उसको सहस्र स्वीकार है हमको ये नहीं चाहिए वो नहीं चाहिए मुझे नहीं चाहिए, चाहिए मैं नहीं स्वीकारूंगा स्वीकारूंगा ऐसा नहीं बोला सहस्र अपने दिल से अपने तहे दिल से स्वीकार किया है मतलब वो जो कुछ भी बोलो मानता है इसीलिए कि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है मतलब उसके प्रेमिका को संबोधन कर रहा है इसीलिए हम जो भी मानते हैं इसलिए जो कुछ भी मेरा है वह वह तुम्हें प्यारा है मतलब कभी को जो प्यारा लगता है जो कुछ भी उसका है उसको उसके प्रेमिका को वह प्यारा लगता है इसीलिए प्यारा लगना भी स्वाभाविक है अब दूसरे पंक्ति में बोल रहे हैं गरीबी ली गरीबी यह एक गंभीर अनुभव सब यह विचार वैभव सब मतलब गरीबी ली गरीबी इसमें उपमा दिया है गरीबी ली गरीबी गरीब शब्द का उपाय है यह एक गंभीर अनुभव एक गंभीर समस्या भी है और एक गंभीर अनुभव करने के बाद भी आदमी लोग गरीब बोलने से घबरा जाता है ना इसलिए गरीब होना सब कुछ नहीं गरीब गरीब नहीं हो सकता है कैसे यह विचार वैभव सब मतलब कभी बोलना चाहता है यह विचार के ऊपर है कोई मैं गरीब हूँ गरीब हूँ बोलेगा तो वो गरीब है यदि गरीब नहीं हूँ बोलकर मन से समझेगा तो वो गरीब नहीं है इसलिए मन से भी होता है विचार रूपी वैभव होना चाहिए विचार रूपी संपत्ति वैभव माने संपत्ति अच्छा विचार है तो वही संपत्ति है त दृढता य भितर कि सरिता य अभिनव सब मतलब दृढता माने विचार दृढता हुन चाहिँ माने हाम्रो जो विचार है विचार भित्रका जो है भितर कि सरिता माने नदी जस्तै तर बहता है सरिता माने नदी यहाँ अभिनव माने अ निरन्तर बहता रहता है इसी तरह हाम्रो विचारको विज्ञा भन्न चाहिँ भितर कि जो सरिता माने भावना सरिता माने नदी लेकिन हाम्रो नदी रूपी भावना सरिता माने बहनेवाला नदी य मनका जो हृदयका नदी माने सरिता माने य मन रूपी विचार विचार भी यस तरह, तरह से बहते रहना पड़ेगा संकुचित विचार हो के नहीं रहना है तो मौलिक है मौलिक है ये हमारा विचार को अच्छा बन सही बनाना गलत सोचना ये तो हमारा यहाँ उपभर गर मौलिक है मतलब ये मेरा अधिकार है इसीलिए मुझे अच्छा विचार बनाना चाहिए अच्छे से रहना चाहिए अच्छा सोच के साथ जीना चाहिए ये मेरा अधिकार है तो ये मेरा अधिकार है कवि बोलता है इसीलिए हर सदस्य को क्या होना चाहिए कि विचार को अच्छा रखना चाहिए तो इसका प्रश्न भी हम आपको बताना चाहते हैं तो इसका प्रश्न क्या है मतलब आपको मैंने पाठ पढा दिया अब पाठ के साथ में क्या बोल र यो दृढता भीतर की सर यहाँ अभिनव मौलिक है मौलिक है हमारा यही अधिकार इसीलिए पल, पल में जो कुछ भी जागृत है इसीलिए पल, पल में जो कुछ भी भागृत मैले जो दिता जो सत्य चीज़ है जागृत है अपलक है अपलक है माने सत्य चीज है ये दिखाई दे रहा है हमारे सामने में जो जागृत है जो हमारे सामने में है इसीलिए संवेदन तुमारा है संवेदन माने उसके प्रेमिका को बोल रहा है इसका संवेदन तुम्हारे तुम्हारा है तुम तु सही है बोलते हो तुम अच्छा है बोलते हो तुम साथ देते हो तुम्हारा संवेदन है तुम स्वीकारते हो तो इसीलिए सबसे बडा त स्वीकारना बहुत अच्छा बात है तो हम प्रश्न आपको बताने जा रहे हैं पहले प्रश्न क्या था कि कि गरिबीले गरिबी गरीबी भितर कि सरििता बहलाति सहलाती आत्मीयता के बादल माने गरिबीले गरिबी हो त्यो हेबी स्वयं पर गर्व है उनी गरिबी पर ग्लानी या हिनता नै वो ऐसा हो ही नहीं बल्कि एक प्रकार का गर्व होता है क्योंकि वो जो भाव है ना वो भाव ही उसका धन है इसीलिए धन नहीं हो गरीब हो तो क्या हुआ इसलिए भावना अच्छा है तो गरीब नहीं भीतर की सरिता म कवि के हृदय में बहने वाली कोमल क्या बोलते हैं कोमल माने नम नरम बोलते हैं ना तो नरम तो नरम माने आप कोमल बोला गया तो भीतर की सरिता कवि के हृदय में बहने वाले कोमल भावना बहलाति सहलाति आत्मीयता माने किसी व्यक्ति की अपनत्व अपनापन कारण हृदयको मिलने वाली प्रसन्नता मतलब किसी के द्वारा हमको प्रसन्न मिलता है कोगी कोगी अपना प्रेमिका के द्वारा प्रसन्नता मिल रहा है तो ममता के बादल ममता का अर्थ होता है अपनत्व कवि प्रेयसी के स्नेह से पूरी तरह भीग गए हैं मतलब अपनी प्रेमिका के साथ में पूरी तरह स्नेह से स्नेह माने माया प्रेम से पूरी तरह भीग गए माने वो भीग गए हैं इसलिए वो क्या चाहते हैं अच्छा प्रेमिका के साथ घुल मिल गए हैं उसके प्रेम में वो हो गए हैं इसीलिए कवि क्या बोलना चाहता है कवि बोलना चाहता है कि स्नेहा है प्रेमिका के साथ ताल मिले तो हमें अच्छा लग सकता है तो अब विचार वैभव मनुष्य को वैभवशाली बनाने के लिए केवल धन का होना आवश्यक नहीं है मनुष्य अपने उच्च विचारों से भी धनी यानी वैभवशाली हो सकता है बल्कि मेरे अनुसार यही असली वैभव है कवि बोलते हैं मन का विचार असली धनी कवि कितना अच्छा बढिया शब्द बोल रहे हैं तो आपको मैंने एक नंबर और दो नंबर का जो अभी पढ़ाया उसको खत्म किया खतमै यहाँ आपको वीडियो शेयर करना चाहता चाहन्छु धन्यवाद दूसरा हम दूसरे तीसरे त्रिस, क्वेश्चन से हम आपको फिर से बना के भेज रहे हैं ठीक है